निम्मू शांति से बहती है। दिन के समय के विशाल विस्तार में एक छोटा सा बादल। वह उदास होकर देखता है, जैसे अन्य बादल नीचे धरती पर वर्षा करते हैं। उसे एक तीव्र लालसा भर जाती है। मैं आकाश को रंगों से रंगना चाहता हूँ। निम्मू अंतहीन नीले रंग को जीवंत रंगों के कैनवास में बदलने का सपना देखती है। निम्मू विशाल नीले आकाश के खिलाफ एक छोटी सी आकृति, चमकदार सूरज की ओर उड़ती है। निम्मू चिल्लाती है। उसकी आवाज विशाल विस्तार में गूंजती है। सूरज दादा, मैं आसमान को रंगों से रंगना चाहती हूँ। सूरज दादा की गूंजती हंसी स्वर्ग को भर देती है। उनकी आवाज कोमल लेकिन दृढ़ है। सूरज दादा ने जवाब दिया। उनकी आवाज में ज्ञान और गर्मी थी। हाँ, ओ निम्मू, बादल पेंट नहीं करते, वे बस बारिश लाते हैं। निम्मू का चेहरा दृढ़ संकल्प और चंचल अवज्ञा का संकेत देता है। उसकी निगाहें अडिग हैं क्योंकि वह चढ़ाई जारी रखती है। असीम आकाश के नीचे निम्मू अकेला खड़ा है। हल्की हवा एक उपहास भरी फुसफुसाहट लिए हुए है। हवा ताना मारती है, तुम तो बस एक हल्के फुसफुसे बादल हो। चित्रकारी तुम यह कैसे करोगी? निम्मू कठोर शब्दों को सुनकर मौन हो जाती है। आकाश की विशालता चुनौती को बढ़ाती है। निम्मू पर उदासी का एक क्षण छा जाता है। फिर भी उसकी आंखों में दृढ़ संकल्प की एक चिंगारी चमकती है। संदेह के बावजूद निम्मू निराशा के आगे हार न मानने का फैसला करती है। निम्मू जीवंत इंद्रधनुष के पास जाती है। विशाल आकाश के खिलाफ प्रत्याशा की एक आकृति। पूरी सावधानी से निम्मू नाजुकता से स्वर्गीय चाप से रंग का एक टुकड़ा निकालती है। निम्मू आकाश के परिवर्तन की शुरुआत करती है। रंगों को कोमल उद्देश्य से घुमाती है। गुलाबी, नारंगी और सुनहरे रंग की लहरें आकाश में फैलने लगती हैं, जो एक लुभावनी दृश्य प्रस्तुत करती हैं। शांत गांव में लीना अपनी निगाहें स्वर्ग की ओर उठाती है। उसकी आंखें विस्मय से खुली हैं। एक उत्साहित चीख शांति को भेदती है। माँ, देखो, किसी ने आकाश में चित्र बनाया है। उसके विस्मय से आकर्षित होकर ग्रामीण अपने घरों से बाहर निकलते हैं। उनके चेहरे विस्मय और आश्चर्य को दर्शाते हैं। आवाजों का एक कोरस उठता है। लीना के आश्चर्य की गूंज। वाह, क्या दृश्य है! लीना एक छोटे से बादल की ओर इशारा करती है। उसकी आवाज दृढ़ विश्वास से गूंजती है। वह छोटा बादल, निम्मू, वह कलाकार है